ये जो बोया का माइक्रोफोन है, इसको कैसे सेट करते हैं पीसी में, इसका मेथड थोड़ा सा कुछ अलग है पीसी में सेट करने का। पीसी में कुछ इस तरह का 3 पोर्ट होते हैं यहाँ पर ऐसे। तो ये 3 पोर्ट में जो यहाँ पर ये वाला पोर्ट है, इसी में हम लोग लगाते हैं जो लाल वाला पोर्ट है, ये लाल वाले में। और जब लग जाता है तो यहाँ से ये जो साउंड वाला है नीचे में, इस पर हम राइट क्लिक करते हैं। राइट क्लिक करने के बाद ये रिकॉर्डिंग डिवाइस में आते हैं। और अभी तो हमने ये सेट किया हुआ है, नहीं तो ये माइक्रोफोन पर यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये कॉन्फ़िगर में जाना पड़ेगा। कॉन्फ़िगर में जाने के बाद यहाँ पर ये सेटअप माइक्रोफोन करने के बाद यहाँ से ये डेस्कटॉप माइक्रोफोन करते हैं अपना। यहाँ से डेस्कटॉप माइक्रोफोन करने के बाद यहाँ से जैसे ही नेक्स्ट करेंगे यहाँ से, तो ये बोलना पड़ता है, यहाँ से ये आ जाएगा। तो ये जो कुछ लिखा हुआ है जैसे, तो इसमें बोलना पड़ता है पीटर डिक्टेट्स टू हिज कंप्यूटर ही प्रीफर्स इट टू टाइपिंग एंड पार्टिकुलरली प्रीफर्स इट टू पेन एंड पेपर। तो यहाँ से नेक्स्ट करेंगे तो ये ऑलरेडी लिखा गया कि द माइक्रोफोन इज रेडी टू यूज एंड दिस कंप्यूटर। यहाँ से फिनिश करेंगे और यहाँ पर जाने के बाद ये जो साउंड है यहाँ पर, ये माइक्रोफोन, और यहाँ से प्रॉपर्टी में आएंगे। प्रॉपर्टी में आने के बाद ये लेबल देखेंगे। तो जैसे ही हम वहाँ पर सेट करते हैं, तो सेट करने के बाद ये क्या होता है कि माइक्रोफोन का यहाँ पर लेवल बहुत कम होता है, जिसकी वजह से हम लोगों को बार बार दिक्कत होता है, साउंड क्लियर नहीं जाता है। तो इसलिए माइक्रोफोन का हम इसके हिसाब से एडजस्ट कर लेंगे, जैसा दूरी है जैसे है। तो हम यहाँ पर इसको यहाँ पर सेट कर लेते हैं। तो अब हमारा आवाज़ जो है बहुत अच्छा आएगा निकल के। ये इसको यहीं पर क्लिक करके रखेंगे, ये टिक करके। और यहाँ पर कुछ ऐसे सेटिंग नहीं करना है, बाकी जो एडवांस में जाने के बाद ये जैसे है एज इट इज़ हम रख सकते हैं। तो इस तरह से हमारा एक सेटिंग जो मेन होता है वो यहाँ से ला करके प्रॉपर्टी में जाने के बाद यहाँ से, और ये लेवल में इसको हम लोग बढ़ा लेते हैं। इसके बाद हमारा साउंड बहुत अच्छा निकल के आता है। इसमें ध्यान देना पड़ता है कि ये जो माइक है यहाँ पर ये ऑन और ऑफ का 2 दिया हुआ है। तो ये नीचे में ऑफ लिखा हुआ है, नीचे में ऑफ या स्मार्टफोन लिखा हुआ है, और ये ऊपर में कैमरा लिखा हुआ है। तो जब भी हम मोबाइल से रिकॉर्डिंग करते हैं तो ये नीचे में ऑन होता है, जैसे अभी ये किया हुआ है। और जैसे ही अगर हमें पीसी से करना है तो इसको हम ऊपर कर देंगे, कैमरा की तरफ कर देंगे यहाँ से, तो ये ऑन हो जाता है। तब ये पीसी में रिकॉर्डिंग हो सकता है। अगर ये नहीं है तो नहीं हो पाता है।